स्वागत है आपका अपने चैनल आरोग्य इंडिया में। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको प्रेस जरूर करें। दोस्तों, बरसात का मौसम आते ही जहां गर्मी से तो राहत मिलती है, लेकिन ये मौसम अपने साथ बीमारियों की सौगात भी लेकर आता है। इसलिए बरसात में सेहत का खास ध्यान रखना चाहिए। चलिए जानते हैं कि बरसात के मौसम में कौन से ऐसे छोटे छोटे घरेलू नुस्खे हैं जिनकी मदद से आप अपनी सेहत का ख्याल रख सकते हैं। अदरक का रस और शहद एक एक चम्मच सुबह शाम पीने से जुकाम ठीक हो सकता है। चाय में तुलसी के पत्ते, अदरक और काली मिर्च डालकर पकाएं, फिर इसे पीने से सर्दी और खांसी से राहत मिल सकती है। रोजाना थोड़ा थोड़ा खजूर खाने के बाद 4 से 5 घूंट गर्म पानी पीने से कफ पतला होकर बाहर निकल जाता है। यदि गला बैठ जाए तो 1 गिलास गर्म पानी में 1.5 चम्मच शहद डालकर गरारे करने से आराम मिलता है और आवाज भी खुल जाती है। इसके अलावा दोस्तों, आपको ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आप अपनी साफ सफाई का बहुत ज्यादा ध्यान रखें। बरसात के मौसम में जर्म्स इसी वजह से सबसे ज्यादा फैलते हैं, क्योंकि बाहर से अनजाने में आप जर्म्स को अपने साथ ले आते हैं। किसी भी बीमार व्यक्ति से संपर्क में आने के बाद अपने हाथों को साबुन से जरूर धोएं या कोशिश करें कि आप अपने साथ हैंड सैनिटाइजर साथ में रखें। आपको जहां पर भी लगे कि आप जर्म्स के संपर्क में आए हों, हैंड सैनिटाइजर से अपने हाथों को स्वच्छ जरूर कर लें। बरसात के मौसम में बाहर का खाना खाने से बचें, क्योंकि ऐसे मौसम में बाहर का खाना बहुत जल्दी दूषित हो जाता है, जिससे आपकी सेहत बहुत जल्दी खराब हो सकती है। तो दोस्तों, अगर आप भी बरसात के मौसम में खुद को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो हमारे बताए हुए इन नुस्खों को जरूर अपनाएं। हेल्दी, हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल आरोग्य इंडिया, स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा को। धन्यवाद।